नाटकबाजी मत करिए, समझला। ऐसे खड़ा हुआ है। बाहर जा। लाइट नहीं आवता इधर, क्या हुआ इधर? फर्स्ट क्लास लिया जमा हम किया के सर का आओ क्या सर बढ़िया बढ़िया मिश्रा पोज बनावा बढ़िया हंसा यार, हंसी ऐसे हंसबा और कैसे हंसबा? दतवा निकाला गजब गधा हुआ। हंसत के लो ना फोटो, उ देखो फोटो हंसत लड़की कैसे हंसा था, दांत निकला ना उससे हंसत, दांत निकला ना दांत से क्या मतलब? तब ना पता चली हंसा था ऐसे इसे कौन हंसी वाला वो क्या मुस्कुराई हंसा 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 तब तो फोटो अच्छा है। हंसा यार, हैंडसम लगो तो मैडम जी को भेज देता हूँ कीजिए तो बार बना दी थी। अरे रुक जा और आ जाइए, ऐसे फोटो खींचवा लेला। अरे कुछ और स्टाइल मारा ना जब हम ऐसे डाले वैसे खड़ा हुआ इनका काहे में, मैं व्हाट्सएप पे काहे में देखो काहे